हे गाइस, दिस इज मी प्रिंस एंड वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। बहुत दिनों बाद वीडियो कर रहा हूँ और मैं आज जा रहा हूँ मनीष मार्केट। मैंने पहले भी ब्लॉग डाला था बट ड्यूट मैंने सोचा कि मोबाइल वहाँ से मतलब कैसे रिपेयरिंग करते पूरा ठीक से। मैं पूरा कट टू कट बताने वाला हूँ और दिखाऊँगा कट टू कट उन लोग कैसे करते हैं और कैसे नहीं। तो चलो देखते हैं, सीधा मार्केट में मिलते हैं। अभी तो मैं बाहर हूँ चर्च गेट में, तो जाते हैं मनीष मार्केट में। बाय। और वीडियो एंड तक देखना, तभी तो समझेगा सब लोगों को, है ना। तो देखो भाई।
ओके सो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा बस आप सही। सो मैं तो इग्नोर कर रहा हूँ सब चीज़ें। मैं तो आप सब लोगों ने देख लिया होगा किस तरह से प्रोसेस होती है वहाँ पे, किस तरह से क्या बोलते हैं उसे, मोबाइल बनाते हैं, रिपेयर करते हैं। सो पिंपल्स चलो जाके सब्सक्राइब करो मेरा चैनल। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फिर उड़ रहा है भाई तू, बाय।